सो हेलो गाइस, इट्स मी निशांत। आप लोगों का स्वागत है आज का न्यू वीडियो में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं एक मिस्टीरियस थिंग की अनबॉक्सिंग करने जाऊंगा, क्योंकि आप जानते हैं कि ये मैं हमेशा से मोबाइल की गेम्स डाला हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं पीसी के भी गेम्स डालूँ। सो अब से पीसी के गेम्स डालेंगे, लेकिन ये कुछ है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। फ्लिपकार्ट से मैंने इसको ऑर्डर किया है और इसकी मैं आपको लास्ट में प्राइस वाइस सब बताऊँगा। सो स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग। सो गाइस, सबसे पहले तो भाई इसको सैनिटाइज करो यार। जो प्रोडक्ट लाए हैं हम लोग, ऊपर से भी एक बार सैनिटाइज कर देते हैं। ये मेरे पास एक स्प्रे है सैनिटाइज करने का। सो नाम तो नहीं बता सकता क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक पड़ जाती है तुरंत। ये यहाँ पे मार दिया, यहाँ पे मार दिया, हर जगह बढ़िया से। अब इसको थोड़ा पीछे में भी मैं मार लेते हैं। सो स्टार्ट कर मार दिया स्प्रे हम लोग ने इस पर। सो अब हम लोग इसको करते हैं मेन काम, अनबॉक्स। तो सबसे पहले तो मैं इसको ऊपर से काट लेता हूँ, हल्की सी कटी हुई है। सो इसको और बढ़िया से एक बार इसको हम लोग काट लेते हैं। यहाँ से देखिए भाई, जो मेरा औजार था इसको अनबॉक्स करने का वो पता नहीं कहाँ जा चुका है। सो इसको अनबॉक्स करते हैं। सो गाइस, ये रहा इसका लुक। सो ऐसा है ये। अब इसके ऊपर के पॉलिशिंग हटा देते हैं। मैंने वीडियो इसलिए पॉज कर देते हैं क्योंकि वो बहुत, क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है ना, लंबी वीडियो हो जाती है थोड़ी, इसलिए मैंने इसको थोड़ा स्किप कर दिया सारे पार्ट को। सो अब मेरे पास है मेन का बॉक्स। सो ये रहा, और मैं इसका आपको प्राइस बता देता हूँ। ये 799 का है। मैं आपको आखिरी में बिल का भी एक स्क्रीनशॉट दे दूंगा या फिर बीच में कभी भी दे सकता हूँ। सो ये रहा मेन डब्बा। सो अब इसको खोलते हैं हम लोग, ठीक है। सो इसको भी फाड़ ही देते हैं यार, क्योंकि आराम से तो कोई खोल ही नहीं रहा है। सो ये रहा मेन डब्बा। ये सॉरी, ये रहा मेन कीबोर्ड। इस चीज़ को फेंक दो। सो अब आ गया अपने पास ये हम लोग का टी कॉम का मैकेनिकल कीबोर्ड। सो ये रहा कीबोर्ड। मैकेनिकल कीबोर्ड इसलिए मैंने लिया क्योंकि ये गेमिंग कीबोर्ड होता है। सो मैं इसको अंदर से गंदगी फंसी हुई है, कुछ कुछ को निकाल देंगे हम लोग। देखिए ये दोनों है ना, ये चीज़, ये सब चीज़ें। और आप देख लीजिए इसका कितना मस्त लग रहा है ये। सो गाइस, ये रहा फुल लुक इसका। अभी मैं इसको लाइटिंग भी जला के दिखाता हूँ। ये रहा मेरा कीबोर्ड। सो इसके एक बार पीछे मैं आपको दिखा देता हूँ। अच्छे अच्छे कीबोर्ड्स में आता है, लेकिन इसमें ऑप्शन दिया है, देखो बड़े महंगे महंगे कीबोर्ड्स में ये नहीं आता ऑप्शन। सो ये रहा ये जो होता है जिसको हम लोग आराम से रख के यूज़ कर सकते हैं। सो ये एक ये रहा, और एक ये है, यहाँ पे भी है, दोनों जगह है ये चीज़, ठीक है। और अभी हम लोग आते हैं मेन लुक पे। तो उसका ये कुछ ऐसा है ना। अब ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, इसके बड़े बड़े कीज होते हैं। मैं आपको लाइट जला के दिखाता हूँ। देखिए ये जो बीच वाला ऑप्शन है, इसको क्लिक करेंगे तब लाइट जलेगी, ठीक है। नंबर लॉक ऑन कर देते हैं, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, बहुत सारे लोग को लगता है कि अरे यार लाइटें क्यों नहीं जल रही, क्योंकि इसको ऑन होता है, इसको ऑन करना होता है। जो ऑप्शन ऑप्शन दिख रहा है ना, ये स्क्रॉल अप लॉक वाला, इसको क्लिक करना होता है। इसको बंद कर देंगे बंद हो जाएगा, खोल देंगे खुल जाएगा। बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम आई है, मैंने देखा है, मैंने काफ़ी सारे यूट्यूब वीडियोज़ में देखा है चीज़। सो इसका प्रॉपर लुक ये रहा, देख लीजिए। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. सो गाइस, आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करेंगे, सो मैं आप मेरे को फॉलो ज़रूर करिएगा, तब मैं आपके चैनल का नाम डालूंगा और आपको प्रमोट करूंगा। सो भाई, अभी बहुत कम फॉलोवर है, प्लीज़ मेरे वीडियो को, मेरे इस इंस्टा अकाउंट को फॉलो करिए।